तो दोस्तों इस प्रकार से जो है ब्रेक मारने पर आवाज़ करता है चूं चूं का। ये देख सकते हो दोस्तों, जो कि पानी यहाँ से घुस जाता है, कई बार बारिश होता है तो जो है ब्रेक्स में पानी चला जाता है, धूल, इसी कारण से जो है आवाज़ करता है दोस्तों ब्रेक चपकने पर। ये दोस्तों, तो दोस्तों हमें करना क्या है, 19 नंबर जो है बोल्ट का खोल लेना है और नीचे में जो है 12-13 नंबर। उसके बाद जो चक्का को बाहर निकालेंगे तो खोलना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पर जो है 12 नंबर, 13 नंबर रहता है कोई कोई बाग में, तो 12 नंबर जो है यहाँ से जो है खोल लेंगे। तो दोस्तों 19 नंबर जो है नट को खोल लेंगे। जो इस प्रकार इस बार जो है घूमेगा तो यहाँ पर 17 नंबर को पकड़ लेंगे और नीचे में भी 12-13 नंबर है, इसको खोल लेंगे। तो इस प्रकार से जो है बाइक से रिलेटेड छोटे से छोटे जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड इस प्रकार से जो है खोल लेना है। चल तो खोल लेना है दोस्तों। तो एक्सल को खींचेंगे तो आसानी से बाहर आ जाएगा। ये इस प्रकार से यहाँ पर लगा रहता है एक बुश, इसको भी बाहर कर लेंगे। दोस्तों आसानी से जो है चक्का बाहर आ गया। दोस्तों इस प्रकार से जो है बाइक को एक साइड झुका लेना है, जो कि कई बार निकलता नहीं है, तो झुकाने पर जो है आसानी से खुल जाएगा इस प्रकार से सिरक। तो दोस्तों यहाँ पर ब्रेक्स में देखो कितना जो है डस्ट बैठ गया है, इसमें भी जो बहुत जो है डस्ट बैठा है दोस्तों। दोस्तों इसको जो है पेपर से घसना है, इसको जो कि बहुत ही डस्ट बैठा है। इस प्रकार से जो है ब्रेक्स को भी घस देना है और अच्छे से दोस्तों साफ कर इसको लगाना है। यही दोस्तों टू टू का आवाज़ करता है। ब्रेक्स जो है अच्छे से घस लेना है, इसको साफ भी कर लेना है, डस्ट बैठा है। यहाँ पर जो बेरिंग में भी खुला है तो ग्रीस लगा लेंगे। ये दोस्तों इस प्रकार से जो है ग्रीस लगा लेना है अच्छे से। और उसका कवर लगा लेना है। तो दोस्तों यह जो है ड्रम रबड़ है टूट गया है, तो आपके पास ये न्यू है तो न्यू डाल देंगे। तो इसी को दोस्तों रिपेयरिंग करके डालेंगे कस रबड़। तो इसको इस प्रकार से लगा लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है इसमें टूट गया, इसमें करना क्या, स्टेप ऐसा मार देंगे। ये देखो इस प्रकार से जो है, नहीं है तो जुगाड़ से इस प्रकार से जो है जुगाड़ लगाकर उसको जो है लगा लेंगे। तो दोस्तों चक्का को जो है इस प्रकार से जो है लगा लेंगे। ये दोस्तों देख सकते हैं, ये दोस्तों पुश को लगा लेंगे। फिर जो है एक्सल, ये दोस्तों तो ये कुत्ता है और जो है 19 नंबर नट को लगा लेंगे। इस प्रकार से जो है लगाकर दोस्तों टाइट कर लेंगे और हम आपको दिखाएंगे चलाकर। दोस्तों उसके बाद जो है नट को टाइट करते जाना है, उस प्रकार से घूमेगा तो 17 नंबर में फंसा लेंगे। ये 12-13 नंबर। तो दोस्तों वीडियो अगर दोस्तों अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक करें एवं सब्सक्राइब करें। ये देखो दोस्तों अब ब्रेक डालने पर बिल्कुल भी नहीं बचा।